वेरी गुड मॉर्निंग चिल्ड्रेन, कैसे हैं आप सभी? हाउ आर यू ऑल? सो माय क्लास 11 स्टूडेंट्स, यस चिल्ड्रेन, सो चिल्ड्रेन, आई जस्ट होप यू ऑल आर स्टडिंग प्रॉपरली एंड यू ऑल आर डूइंग योर वर्क सिंसियरली एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट यू आर वॉचिंग द वीडियो विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू. And please children, try to come on the track as soon as possible. See the videos, and the purpose of watching the video is if you have any doubt, so you can ask and clear your doubts. Okay? Okay? So watch the video on a regular basis and clear your doubts. ठीक है? वीडियो डेली देखिए और जो भी डाउट्स होते हैं आपके उसको क्लियर करिए. फाइन, चलो. सो चिल्ड्रेन, टुडे इज 3/9/21. योर क्लास इज 11C. सब्जेक्ट इज ठीक है. आई होप द डेट इज प्रॉपरली विजिबल. ओके चिल्ड्रेन, वी आर स्टडिंग द चैप्टर 2, विच इज द मेथड ऑफ इंक्वायरी इन साइकोलॉजी. चैप्टर 2, method of inquiry in psychology. In this particular chapter, I think I had discussed with you all so many things. Like I discussed with you the goals of psychological inquiry, the steps in conducting scientific research, where you get to know about the problem hypothesis. Okay, then I discuss with you about the data. What is data and how many kinds of data are there? I discuss with you that data are of so many kind: demographic, physical, physiological and psychological. Then I discuss with you some of the important methods for making an inquiry about the human behavior. In that term, I discuss with you observation method, experiment method, which is such a long method. I discuss with you the correlation method, survey method and case study method. In the last video, I had discussed with you psychological testing method. I also have discussed with you some of the characteristics of the psychological test. Now here we have end up, children. End up means not the end of this chapter. End up means हमारा जो process था, हमने पढ़ा था ना, selecting a problem, then collecting the data, then revising the drawing a conclusion and revising the conclusion. So in that part, collecting the data, मैंने आप सभी को बोला था कि कुछ चीजें होती हैं data collection के part में. First, which kind of data you will collect, which sample you will use and which kind of tool you will use. तो सैंपल कौन सा यूज करेंगे ये मैंने उसमें बताया था. सैंपल जैसे कि आप किस पॉपुलेशन पे कर रहे हो, बॉयज पे कर रहे हो, गर्ल्स पे कर रहे हो या बच्चों पे कर रहे हो, सॉरी बॉयज गर्ल्स चिल्ड्रन ये एज ग्रुप हो रहा है, किस एज ग्रुप पे, किस पॉपुलेशन पे कर रहे हो, मीन्स एडल्टहुड पे आप कर रहे हैं या मेल फीमेल, इस तरह वही पॉपुलेशन यही होंगे. देन टाइप्स ऑफ डेटा तो डिस्कस किया ही था. देन टूल्स में हमने, टूल्स मीन्स द टेक्निक्स, मीन विच काइंड ऑफ टेक्निक यू आर यूजिंग. सो हियर वी हैव कंप्लीटेड चिल्ड्रेन द डिस्कशन अबाउट द टेक्निक्स.
डिफरेंट काइंड ऑफ टेक्निक्स आई हैड डिस्कस विद यू, कौन कौन से टेक्निक्स हैं जिनका आप यूज करके यू कैन हैव एन इंफॉर्मेशन, यू कैन कलेक्ट अ डेटा. ठीक है, सो नाउ आफ्टर कलेक्टिंग अ डेटा व्हाट विल बी द नेक्स्ट प्रोसीजर दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस ओवर इन दिस वीडियो. डेटा तो आपने कलेक्ट किया कर लिया बाय द हेल्प ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ मैथड. यू हैव चूजन वन ऑफ द मैथड इन योर केस विच एवर you find it appropriate. Now after collecting the data, the next important step is analysis of data. Okay, data collect करने के बाद जो हमारा सबसे बड़ा step होता है that is the analysis of data. Data तो आपने collect कर लिया, अब उसकी analysis करेंगे. Because without the analysis of data, you are unable to conclude anything. And when you are unable to draw any conclusion, so you are unable to revise that conclusion. So it's very important to draw any conclusion first step. Before that, you have to do the analysis of the data. Data आने के बाद हमारा सबसे पहला step यही होता है कि we do the analysis. हम data की एनालिसिस करते हैं. एनालिसिस ऑफ डेटा वर डन इन टू वेज. क्वांटिटेटिव एंड सेकेंड क्वालिटेटिव. एनालिसिस डाटा की दो तरीके से की जाती है, या तो आप क्वांटिटेटिव एनालिसिस करो या फिर आप क्वालिटेटिव एनालिसिस करो. यानी आपके पास जो डेटा आया उसका आप दो तरीके से एनालिसिस कर सकते हो, एदर क्वांटिटेटिवली और एदर क्वालिटेटिवली. इट कंप्लीटली डिपेंड ऑन विच एनालिसिस यू विल चूज. It totally depend on the data which you have collected. ये पूरी तरह से उस पर डिपेंड करता है कि जो भी डेटा आपने कलेक्ट किया, if the data is coming in the form of numbers to you, in the form of scores to you, so you will do the quantitative analysis. So हम कब क्वांटिटेटिव एनालिसिस करते हैं और हम कब क्वालिटेटिव करते हैं, that is very important for you to know. तो क्वांटिटेटिव कब करते हैं, जब हमारे पास डेटा की इन द फॉर्म ऑफ डेटा की इन द फॉर्म ऑफ नंबर्स और स्कोर्स. नंबर्स या किसी स्कोर्स के फॉर्म में आता है तब हम क्वांटिटेटिव एनालिसिस करते हैं. क्वालिटेटिव कब करते हैं, व्हेन डेटा मैं केम लिख रही हूँ, बहुत सिंपल लैंग्वेज, बट आप रिप्रेजेंटेड लिख सकते हो, शोन लिख सकते हो. ठीक है, डेटा रिप्रेजेंटेड और शोन केम इन द फॉर्म ऑफ या ड्रॉन, डेटा ड्रॉन. ठीक है, ड्रॉन लिख सकते हो केम की जगह, डेटा ड्रॉन इन द फॉर्म ऑफ वर्ड्स, शब्दों में आ रहे हैं. अगर आपके पास जो डेटा है ये डेटा नंबर्स के फॉर्म में आ रहा है और स्कोर्स के फॉर्म में आ रहा है तब तो आप क्वांटिटेटिव एनालिसिस करेंगे. बट अगर आपके पास डेटा जो है वो वर्ड्स के फॉर्म में आ रहा है, सेंटेंसेस के फॉर्म में आ रहा है, पैराग्राफ्स में आ रहे हैं, ठीक है, नोट्स के फॉर्म में आ रहे हैं, तो आप इनका एनालिसिस कैसे करोगे, आप इनकी एनालिसिस क्वालिटेटिव करोगे, नॉट क्वांटिटेटिव. सो कब हम क्वांटिटेटिव एनालिसिस करेंगे एंड व्हेन वी डू द क्वालिटेटिव, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू ऑल टू अंडरस्टैंड. ठीक है, आप इसे नोट डाउन करेंगे बच्चों, इन योर नोटबुक, इन योर नोट्स, एंड स्टार्ट प्रिपेयरिंग योर नोट्स and make it check it with me as soon as possible. Fine.
ओके सो आई जस्ट होप आपने इसे लिख लिया होगा. Another characteristics of quantitative analysis and qualitative analysis. सबसे पहले तो हमने ये जान लिया कि क्वांटिटेटिव एनालिसिस हम कब करेंगे या हम क्वालिटेटिव एनालिसिस कब करेंगे. When it is required to do the quantitative analysis and when it is required to do the qualitative analysis. So that we have covered. Now the point is how we do the quantitative analysis and how we do the qualitative analysis. This is a question. हमने ये तो जाना कि हमें क्वांटिटेटिव एनालिसिस कब करना है, हमें क्वालिटेटिव कब करना है, और जैसे ही हमारे पास डेटा आ जाता है हमें एनालिसिस करनी होती है. तो अब हमारे पास जब डेटा नंबर्स के फॉर्म में आ रहा है, स्कोर्स के फॉर्म में आ रहा है, तो हम उसकी क्वांटिटेटिव एनालिसिस करते हैं, यानी मैथड यूज करते हैं. लाइक ऑब्वियस सी बात है, नंबर्स में आए हैं तो आप मीन निकाल सकते हो, मीडियन निकालोगे. बेसिकली इन शॉर्ट स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स का यूज होगा, यूज ऑफ स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स, स्टैटिस्टिक जिसे आप कहते हो. मीन निकाल सकते हो, मीडियन निकाल सकते हो, मोड निकलेगा, एवरेज डेविएशन विच इज शॉर्ट एडी, स्टैंडर्ड डेविएशन विच इज सेड एसडी, क्वार्टाइल डेविएशन. सो मीन मीडियन मोड एवरेज डेविएशन स्टैंडर्डाइज डेविएशन क्वार्टाइल डेविएशन एनपीसी नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व. ठीक है, तो ऑल काइंड ऑफ स्टैटिस्टिकल टेक्निक यू विल अप्लाई इन द एनालिसिस ऑफ द क्वांटिटेटिव डेटा. प्लीज राइट इट डाउन. जब हमारे पास डेटा नंबर्स में आएगा, रॉ स्कोर के फॉर्म में आएगा, तो हम सारे स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स के थ्रू इसकी एनालिसिस करेंगे उस पर्टिकुलर दैट पर्टिकुलर डेटा की. मीन मीडियन मोड एडी एसडी क्यूडी एनपीसी कोरिलेशन टेक्निक है. ठीक है, ये सब आप यूज करोगे क्वांटिटेटिव एनालिसिस में. Now the question arises कि हम लोग फिर qualitative analysis में क्या करेंगे. What we will do in the qualitative, यानी जब हमारे पास data words के form में आएंगे, paragraph के form में आएंगे, तो हम जैसे sometimes क्या होता है ना कि जैसे I can explain you like for example you all have read different kind of method of inquiry about human behavior. So in that method every methods mein aapko scores nahi milenge, or I can say only the psychological test agar aap use karte hain to there you will get the score. Ki scoring hoti hai, answer yes or no mein karte hain, and for yes response there will be also a score, and for no response there will also be score. If any person use the rating scale, so in that rating scale also the 5-point rating scale is given, 1, 2, 3, 4, 5. So when you administer any kind of psychological test for making an inquiry about the human behavior, so obviously the data which you get that was in the quantitative form. So when the data is in quantitative form, ultimately you do the analysis by applying one of the statistical technique. Secondly, there are other methods of inquiry about the human behavior, like the observation method, correlation method, survey method, case study, where you are getting the data in the form of paragraph. You are not getting the data in the form of numbers.
आपको पैराग्राफ में केस स्टडी आप लेते हो, यू आर कलेक्टिंग अ पर्सनल इन्फॉर्मेशन अबाउट द पर्सन एंड दैट पर्सन इज गिविंग यू ऑल द इन्फॉर्मेशन इन द फॉर्म ऑफ वर्ड्स सेंटेंसेस. सो देयर यू हैव टू डू द क्वालिटेटिव एनालिसिस. अब आप क्वांटिटेटिव नहीं कर सकते, आपको क्या करना होगा, आपको क्वालिटेटिव एनालिसिस करना पड़ेगा. क्वालिटेटिव एनालिसिस के लिए टू मेथड होते हैं, ये भी दो तरीके से हो सकता है. वन इज नरेटिव एनालिसिस एंड सेकेंड इज कंटेंट एनालिसिस. नरेटिव एनालिसिस एंड कंटेंट एनालिसिस. क्वालिटेटिव मेथड भी टू वेज के होते हैं, नरेटिव एनालिसिस एंड कंटेंट एनालिसिस. प्लीज नोट इट डाउन. Okay, I just hope you all have written it down. So, narrative analysis में word है narrative. Narrative means narration. Narration आपने, I think you all have studied this word in English literature also. Narration यानी narrate करना. The word narration is made from narrate. यानी कुछ story बनाना. ठीक है? Narration क्या होता है? Start of making a story. सो नरेटिव एनालिसिस में क्या हो रहा है, हम हमारे पास जो डेटा आ रहा है उसे हम पूरी तरह से नरेट करते हैं. वी मेक अ स्टोरी, वी फॉर्म ऑल द इंफॉर्मेशन, द स्मॉल इंफॉर्मेशन एंड कंबाइन इट इनटू वन, दैट इज अ नरेटिव. एंड नेक्स्ट वन इज कंटेंट, यानी हम लोग कंटेंट जो है वी गो इट इनटू द डीप वे. In this way, in this analysis method, in the content analysis, we go into the deep way. Deep information में जाते हैं, detailed information में, content की analysis करते हैं. एक होता है narrate करना और वन इज content analysis. हर एक points को detail में describe करना. ठीक है, जो भी data आपने collect किया हो अगर उसकी आपको analysis करनी है तो एनालिसिस अगर वो डेटा पैराग्राफ या वर्ड्स में है तो आपको क्वालिटेटिव एनालिसिस करनी पड़ेगी. एंड क्वालिटेटिव में डिपेंड करता है आपके पास डेटा किस तरीके से आ रहा है, या यू कैन सी दैट वॉट एवर द डेटा इज, बट वी कैन डू इट इन द टू मैनर. हम उस क्वालिटेटिव एनालिसिस में नरेटिव एनालिसिस भी करते हैं और कंटेंट एनालिसिस भी करते हैं. दीज टू आर द पार्ट ऑफ द क्वालिटेटिव एनालिसिस. ये दोनों ही क्वालिटेटिव एनालिसिस के पार्ट है, दोनों ही क्वालिटेटिव एनालिसिस में आते हैं. फाइन, तो ये तो आई थिंक इट इज वेरी क्लियर टू यू ऑल. सो आफ्टर स्टडिंग अबाउट डिफरेंट इंपॉर्टेंट मेथड ऑफ इंक्वायरी अबाउट द ह्यूमन बिहेवियर, we do the analysis of the data and that analysis we will do in the two manner, that is quantitative and qualitative. So I am going to rub it with the hope ki aapne in sari cheezon ko note down kiya hoga. So let's move towards the or try to first understand it with example, then move toward to the next topic. एग्जाम्पल और सम केस स्टडी से इसको समझ सकते हैं और भी ज्यादा अच्छे से. जस्ट लाइक द प्रॉब्लम मैंने, अच्छा सेम प्रॉब्लम वी कैन टेक इट जो हमने पहले लिया था, दैट प्रॉब्लम दैट अ चाइल्ड इज नॉट टेकिंग द डिनर.
So the mother is very worried that why the child is not taking the dinner. Okay, so for making inquiry about this behavior, we collect a data. Fine. We collected a data, and that data. See, this problem can also be. So chalo, theek hai. For this problem, I have done the survey or the case study. So I get the data in the form of words and paragraph. Words or paragraph mein mujhe data mile. Fine. And when it is when I get it in the form of words and paragraph, so case study kiya और या फिर सर्वे किया तो आई गेट सम डेटा कि व्हेन व्हाट द चाइल्ड इज ईटिंग इन द इवनिंग व्हाट द चाइल्ड इज ईटिंग इन द मॉर्निंग सो आई गेट अ प्रॉपर डाइट प्लान ऑफ दैट पर्टिकुलर चाइल्ड तो दैट डाइट प्लान वाज इन द फॉर्म ऑफ ऑब्वियसली द वर्ड्स सो नरेटिव एनालिसिस में कर सकती हूँ कंटेंट एनालिसिस में कर सकती हूँ आई विल ड्रॉ आउट सम ऑफ द स्टोरी ओके नरेट कर सकते हैं प्रॉब्लम को और जो प्रॉब्लम है मेन जो कंटेंट हमारे पास आए उसकी भी मैं एनालिसिस कर सकती हूँ सो इन दिस वे वी कैन डू द क्वालिटेटिव एनालिसिस ऑफ द डेटा आगे बढ़ेंगे अवर चैप्टर इज अबाउट टू बी कंप्लीट हमारा चैप्टर बस अब खत्म ही होने वाला है जो मेन पॉइंट्स थे इस चैप्टर के हमने डिस्कस कर लिए हैं थ्रू द वीडियो क्लास में अभी हम लोग थोड़े पीछे हैं जिसे हमें कवर अप करना है बहुत जल्दी फाइन चलिए नेक्स्ट टॉपिक विच आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू फ्रॉम दिस चैप्टर ओनली इज लिमिटेशंस आफ्टर अंडरस्टैंडिंग अबाउट द एनालिसिस यू शुड ऑल्सो अंडरस्टैंड दैट These psychological inquiry have some limitations also, have some boundaries also, have some limitations also. So let's study about that limitations. Okay. So your heading is limitations of psychological inquiry. Limitations of psychological inquiry. ठीक है आई होप इट इज विजिबल टू यू ऑल ठीक है प्लीज राइट डाउन दिस हेडिंग इन योर कॉपी लिमिटेशंस ऑफ साइकोलॉजिकल इंक्वायरी ठीक है सो आफ्टर स्टडिंग अबाउट द एनालिसिस ऑफ डाटा वन सेकेंड now we have to study about the limitations of psychological inquiry. Yes, children, psychological inquiry जब हम करने जाते हैं तो we have some limitation या इसके भी कुछ demerits होते हैं So basically three demerits हैं जो आपके बुक में दिए गए हैं जिसे हमें study करना है First है lack of true zero point lack of true zero point psychological inquiry की सबसे बड़ी limitation ये होती है कि इसमें lack of zero point होता है मीन्स ऑब्वियसली जीरो बेसिकली आप ऐसे समझो बच्चों जीरो पॉइंट कुछ भी नहीं होता इसमें द मेन इज दैट आप किसी को भी नहीं कह सकते कि किसी का एनीबडी हैव एन इंटेलिजेंस लेवल जीरो ठीक है एनीबडी सेल्फ कॉन्सेप्ट इज जीरो तो जीरो किसी का नहीं होता इट हैज अ लैक ऑफ ट्रू जीरो पॉइंट जीरो नहीं होता ठीक है आप कभी नहीं पाएंगे इवन इफ यू डू द क्वांटिटेटिव एनालिसिस ऑफ डेटा ऑल्सो सो यू नेवर गेट अ डेटा इन द फॉर्म ऑफ जीरो जीरो के फॉर्म में आपको डेटा नहीं मिलता सो दिस इज वन ऑफ द लिमिटेशन ऑफ साइकोलॉजिकल इंक्वायरी लैक ऑफ ट्रू जीरो पॉइंट सेकेंड लिमिटेशन इज
सब्जेक्ट इंटरप्रिटेशन ऑफ क्वालिटेटिव डेटा क्वालिटेटिव डेटा जो है जो भी क्वालिटेटिव डेटा है उसका हम सब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन कर देते हैं। ये भी एक डीमेरिट है या कह सकते हो लिमिटेशन है साइकोलॉजिकल इंक्वायरी का कि हम जो क्वालिटेटिव डेटा है उसका जो इंटरप्रिटेशन है वो सब्जेक्टिव कर देते हैं। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सब्जेक्टिव? सब्जेक्टिव कर देते हैं, व्हाट डज इट मीन? What does it mean? Subjective interpretation of qualitative data. Subjective interpretation मतलब होता है कि objective नहीं हो रहा है तो subjective होने का मतलब subjective in nature होने का मतलब कि थोड़ा सा जो feelings हैं ideas हैं वो authentic नहीं होते या जो हमारा जो result आएगा वो इतना valid नहीं होगा सब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन होने की वजह से। अगर ऑब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन होता तो वो जो डेटा रिजल्ट आता वो रिलायबल होता या वैलिड होता। तो ये डीमेरिट है। फाइन, नेक्स्ट द थर्ड पॉइंट इज रिलेटिव नेचर ऑफ साइकोलॉजिकल डेटा। रिलेटिव नेचर ऑफ साइकोलॉजिकल डेटा, जो साइकोलॉजिकल डेटा हमारे पास आता है ना उसका रिलेटिव नेचर होना भी एक तरह का डीमेरिट है। जो साइकोलॉजिकल डेटा हमारे पास आता है उसका रिलेटिव नेचर होना भी एक तरह का डीमेरिट है। रिलेटिव नेचर मतलब डेटा का रिलेटिव नेचर होना मतलब रिलेटिव नेचर मीन्स ये है कि इट कैन बी चेंज फ्रॉम पर्सन टू पर्सन। रिलेटिव नेचर है सो इट हैज एन एफेक्ट ऑफ द एनवायरमेंट, पर्सन्स एनवायरमेंट, पर्सन्स कल्चर। सो ये सारी चीजें आ जाती हैं रिलेटिव नेचर ऑफ साइकोलॉजिकल डेटा। अंडरस्टूड? प्लीज राइट इट डाउन फर्स्ट ऑफ ऑल दीज थ्री लिमिटेशंस in your notebook. So I just hope आपने इसे note down कर लिया होगा। तो understood all the limitations. Relative nature मतलब ये भी आप समझ सकते हो कि जैसे जो डेटा हमारे पास आ रहा है इट कैन बी डिफरेंशिएट फ्रॉम पर्सन टू पर्सन। रिलेटिव नेचर होने बायसेस होने के चांसेस ज्यादा हो सकते हैं। ठीक है, तो दीज आर ऑल थिंग्स। सो हियर ऑलमोस्ट वी आर ऑन द एंड ऑफ दिस चैप्टर। ओनली वन टॉपिक इज लेफ्ट विच इज द एथिकल इश्यूज। Now this topic I am going to discuss with you in the next video, and that is a topic which is about that when you are conducting any kind of scientific inquiry or when you go for collecting the data, you should maintain some obligations, some rules, some ethical issues were there, some ethics were there which you need to follow while conducting these things. It become very important. So here I have completed my topic in this video today. I discussed with you the analysis of the data, okay, how we can do the analysis of the data. Then I discussed with you the limitations of the psychological inquiry. I hope just children you all understand to me. And still if you find any doubt, you think that मुझे क्वेश्चन नहीं समझ में आया, please must watch the video and ask to me in the classroom.
Thank you so much for watching and observing this video.